Students, in continue with the turbocharger, the next important component after the wastegate or wastewall is intercooler, which is shown in figure 5.4. In normal course of operation of the turbocharger, the temperature of the turbocharger unit itself is very high because of continuously high temperature of exhaust gases are flowed through the turbocharger unit. So this increase the temperature of the turbocharger unit. Secondly, when the air sucked by high speed impeller and forced into the engine cylinder, so this compressed air also takes the heat. So this air coming from the atmosphere, it's heated too much. So if this air is heated too much, again we are facing the problem related with the density of the air. So jaise jyada tej garm hawa mein jo density hai, hawa ki wo kam hogi aur jiske karan jo oxygen moles uske andar lage hain, available hain, wo dur dur ho jayenge. तो उसके दूर होने से जो इनिशियल फ्लेम डेवलपमेंट है, फिर उसके बाद प्रोपेगेशन है, वो लेट होता चला जाएगा. तो हमारा सबसे पहला काम ये होता है कि जैसे ही जो कंप्रेस्ड एयर इंजन में जा रही है, उसको पहले हम ठंडा करें और फिर कंबशन चैम्बर या इंजन सिलेंडर के अंदर भेजें. तो वो ठंडा करने के लिए हम लोग बीच में एक डिवाइस यूज करते हैं, दैट इज कॉल्ड द इंटरकूलर. सो इंटरकूलर इज एन एयर और लिक्विड हीट एक्सचेंजर दैट कूल्स द कंप्रेस्ड एयर एज इट लीव्स द कंप्रेसर. इट इज नेसेसरी टू प्रोवाइड द इंजन विथ एयर एट रीजनेबली कॉन्स्टेंट टेम्परेचर टू अवॉइड detonation and possible engine damages. The diagram is showing the layout of the turbocharger. तो जैसा कि आप layout में देख रहे हैं, सबसे पहले जो engine के exhaust gases है, वो as it is turbocharger के turbine part से निकलेंगी और वो तेजी से rotate होगा. rotate होने के कारण जो impeller है आपका compressor वाले area का, वो एटमॉस्फेयर से जो कूल एयर है उसको सक करेगा और या एटमॉस्फेयर टेम्परेचर की एयर को सक करेगा. और जब जैसे ही वो वहाँ से पास ऑन होगी एयर, वहाँ से हीट को कैरी करेगी और हीट को कैरी करने के बाद हम वापस उसको इंटरकूलर में पास ऑन करेंगे. और इंटरकूलर बिल्कुल रेडिएटर जैसा रहता है जो आपके नॉर्मल ऑटोमोबाइल्स में या तो बॉनट के नीचे या फिर अगला जो फ्रंट बम्पर होता है उसके बैक साइड को लगा रहता है रेडिएटर से कनेक्टेड. और बाहर की हवा से वो जो इंटरकूलर है वो ठंडा होता रहता है और उसमें फिन्स निकली रहती है एल्यूमिनियम की, और उसके अंदर से जो एयर पास ऑन होती है उसका भी टेम्परेचर ड्रॉप होता है और फाइनली वो एयर फिर सिलेंडर के अंदर चली जाती है फॉर द कंबशन प्रोसेस. The main object of turbocharging and supercharging is to obtain more power by burning the large amount of fuel in the presence of a large quantity of air. The advantage of this to get high power output by a low weight, small size engine. Factors which increase the power output because of turbocharging and supercharging are: first, increase in power due to increase in inlet pressure of the charge, increase in power due to additional filling of the engine cylinder, increase in power due to the positive gas exchange work. If we can compare with the supercharger and turbocharger, first before start the comparison, I will explain a supercharger. Supercharger and turbocharger, the function wise is performed the common thing, but the only change is that in turbocharger that start driven by the impulsion of the exhaust gas, where supercharger there is a no such area of the turbine part which is directly coupled with the electric motor.
So in case of turbocharger, when you start the engine, so as the engine start, turbocharger start working, because once engine start, exhaust gas bahar nikalna shuru hogi aur wo turbine ko propel karegi aur turbine se clubbed compressor run karna shuru karega. Aur supercharger mein iska ulta hota hai, kyunki supercharger aapka electric ek DC motor se connected rehta hai, to jaise hi aap battery supply on karte, ignition on karte hain, supercharger run karna start ho jata hai aur supercharging run karne se इंजन के चालू होने से पहले ही एटमॉस्फेरिक एयर, कंप्रेस्ड एटमॉस्फेरिक एयर हाई प्रेशर की इनलेट वॉल के ऊपर एक्युमुलेट हो जाती है. द फर्स्ट डिफरेंस, द सुपरचार्जर इज डिफिकल्ट टू अडॉप्ट इन द कार बिकॉज इट ऑक्युपाइज अ लार्ज स्पेस. कंपेयरिंग विद द सुपरचार्जर, द टर्बोचार्जर इज कॉम्पैक्ट एंड ईजीली अडॉप्टेड इन द कार्स. छोटा होता है टर्बोचार्जर, कॉम्पैक्ट होता है. बिकॉज सेकेंड, सुपर चार्जर इट यूजेज द यूजफुल पावर ऑफ द एंजिन, सो इट डिक्रीज द एंजिन इफिशंसी. सुपर चार्जर दो तरीके के होते हैं. एक डायरेक्टली इलेक्ट्रिक मोटर से आप ड्राइव कर सकते हैं. सेकेंडली, सुपर चार्जर को आप डायरेक्टली क्रैंकशाफ्ट या कैमशाफ्ट से बेल्ट और पुली के अरेंजमेंट के द्वारा भी आप कनेक्ट कर सकते हैं. दोनों के केस में फर्क ये है कि जो इलेक्ट्रिक डिवाइस से कनेक्टेड है, वो जैसे ही आप इग्निशन ऑन करेंगे, वो तुरंत आपका सुपर चार्जर इज कनेक्टेड विद द और ड्राइव विद द इंजन कैमशाफ्ट और क्रैंकशाफ्ट. इट कंज्यूम द इंजन पावर एंड इंक्रीज द इनिशियल load on the engine. Similarly, turbocharger start working once a exhaust gas passes through the turbocharger. So the comparing with the supercharger and turbocharger, the turbocharger efficiency more. And third point, a supercharger is a unit that is bolted to engine and connected with the belt drive between a crankshaft and the supercharger unit. Again, a turbocharger is similar to a supercharger, except it has an exhaust housing instead of a belt drive and run by exhaust gases. The supercharger is connected by the crankshaft, so it start working suddenly as the engine start. Turbocharger use exhaust gas to operate, so it does not work until sufficient smoke is generated by the engine or exhaust pressure by the engine. The supercharger use the useful power of an engine to drive the compressor. The turbocharger use the power of exhaust waste power gases to drive the compressor. Supercharger increases engine power by about 30 to 40%, where the turbocharger increase the engine power about 50%. In supercharger, intercooler is not essential because it is not directly connected or take the heat from the nearby resources. But turbocharger work by the exhaust gas, so intercooler is essential to maintain the density of the intake air. The cost of the supercharger is costlier than the turbocharger, and turbocharger is less costly. Supercharger generates more noise and turbocharger produces less noise. Supercharger directly driven by the engine through a belt drive, and supercharger no need of connectivity, either the belt or gear drive. So, limits of the supercharging of SI engine. The degree of supercharging in an SI engine is limited by the NOC. Supercharging or turbocharging reduces the ignition delay, which increases the knocking tendency. In case of, if we are using the supercharger in a spark ignition engine, and we know that the petrol is evaporate at the room temperature. So once a
petrol spray comes in a contact with the air, and suppose the air temperature is preheated, the evaporation losses by the petrol is very fast. So in SI engine, normally supercharging or turbocharging is avoided because of that, during the compression stroke, as the piston compresses the air fuel mixture, and initial temperature of the air which is come through the supercharger or turbocharger in the combustion chamber or cylinder, it reach optimum temperature very fast, and because of that reason the fuel particle start burning before the spark plug ignite the air fuel mixture. So the knock limit is mainly depend on the type of fuel, the air fuel ratio, the ignition timing, the wall timing and cooling of the engine. For volatile petroleum fuels of high octane number, the knocking tendency is reduced at very rich and a very lean mixture. Fuels having the same octane number may have different response to the supercharging. The octane number is rating shows the fuel कि कितनी जल्दी फ्यूल बर्न हो सकता है. फॉर एल्कोहलिक फ्यूल्स द नॉकिंग टेंडेंसी इज रीच्ड एट रिच मिक्सचर. इट इज बिकॉज ऑफ दैट दिस फ्यूल्स हैव हाई लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन, दस प्रोड्यूसिंग कूलिंग इफेक्ट. मतलब जितना कोई भी आप एल्कोहलिक फ्यूल लेंगे, वो ऑक्सीजनेटेड फ्यूल भी उसको कहा जाता है, क्योंकि जब भी वो बर्न होता है ड्यू टू डिसोसिएशन इफेक्ट. डिसोसिएशन इफेक्ट यदि आप अपने थंब और फिंगर को कंटिन्यू रब करेंगे तो आप रियलाइज करेंगे, फील करेंगे कि थोड़े वक्त के बाद वहाँ पे टेम्परेचर बढ़ जाता है बिकॉज ऑफ सरफेस फ्रिक्शन के कारण, और वहाँ पे आपको गर्म सा फील होने लगता है. और ज़्यादा कंटिन्यू रब करेंगे तब आप रियलाइज करेंगे कि वहाँ पे स्वेटिंग होना शुरू हो गया है, और धीरे धीरे टेम्परेचर एक्सेप्टेंस लेवल पे आ रहा है, आपको ठीक लगने लगता है. सिमिलरली कोई भी फ्यूल जब हम बर्न करते हैं तब जो इग्निशन लैग होता है उसकी वजह से इतना ऑप्टिमम टेम्परेचर नहीं होता कि फ्यूल कम्प्लीटली बर्न हो जाए, लेकिन उस बीच पे इतना टेम्परेचर हो जाता है कि जो भी मॉइस्चर है हवा के साथ, हवा में आया हुआ, वो वहाँ पे रिलीज होना शुरू होता है, और वही मॉइस्चर जब धीरे धीरे एक्युमुलेट होता है तो वो एल्कोहल फ्यूल में जरूरत से ज़्यादा होता है, और वो वहाँ पे ड्रॉप होना शुरू होता है, जिसके कारण टेम्परेचर जो है वो कम हो जाता है, और जो नॉकिंग टेंडेंसी भी बहुत कम हो जाती है यदि एल्कोहल फ्यूल लीन मिक्सचर के साथ हम यूज करें कंपेयरिंग विद द पेट्रोल फ्यूल. In gasoline engine, the strongest knocking occurs near the stoichiometric mixture. मतलब stoichiometric mixture, that is called the chemical correct air fuel mixture, जिसमें 1 gram fuel 14.7 gram of air के presence में burn होगा. So therefore, the engine can be supercharged without knock by using a very lean or very rich mixture. Usually, the supercharged SI engine are run on rich mixture to control knock, because the lean limit of non-knocking are narrow and require very accurate control of the mixture ratio. So by using a very lean mixture, there is a loss of power because of irregular engine operation, and by using a very rich mixture, there is a loss of fuel economy also. So a spark ignition engine also affects the knock limit of the SI engine. At higher intake pressure and temperature, the ignition must be retarded to reduce the peak pressure and temperature of the cycle, thus reducing mechanical and thermal load on the engine. So, spark ignition timing जो है, वो बहुत important role play करती है, यदि supercharged engine है. क्योंकि जब normal course में आपने देखा था, कंबशन में हमने समझा भी था उस चीज को, कि जब पिस्टन कंप्रेशन स्ट्रोक में टॉप डेड सेंटर से 10 से 15 डिग्री नीचे रहता है, उसी समय स्पार्क इग्नाइट हो जाता है, ताकि जैसे जैसे पिस्टन ऊपर की तरफ जाए एक होमोजेनियस चार्ज में कंप्लीट कंबशन हो सके.
लेकिन जब हम टर्बोचार्ज या सुपरचार्ज इंजन है तो पहले से जो प्री कॉम्प्रेस्ड एयर आती है उसका टेम्परेचर बढ़ा रहता है और उसके बाद हल्का सा कंप्रेशन और होने के बाद उसका टेम्परेचर इतना बढ़ जाता है कि फ्यूल पार्टिकल्स को बर्न करना शुरू कर देता है। और जबकि पिस्टन अभी मिड ऑफ द जोन तक ही पहुंच पाया है कॉम्प्रेशन स्ट्रोक में, मतलब बॉटम डेड सेंटर से टॉप डेड सेंटर की तरफ जाते वक्त, तो उस पर्टिकुलर सिनेरियो में हम यदि उसी समय स्पार्क प्रोड्यूस करेंगे एक स्पार्क प्लग के थ्रू, तो दोनों तरफ की जो बर्निंग फ्लेम है वो आपस में टकराएंगी। टकराने के कारण पिस्टन पे जबरदस्त दबाव पड़ेगा और पिस्टन अपनी जगह पे वाइब्रेट करना शुरू होगा, दैट इज कॉल्ड द नॉकिंग। तो इन सुपरचार्ज इंजन के केस में हम पिस्टन जब तक ऑलमोस्ट टीडीसी को नहीं पहुंच जाता है या टीडी से पावर स्ट्रोक की तरफ जाने को जाता है, उसी समय हम स्पार्क प्लग से फायर करते हैं ताकि जो प्री सुपरहीटेड टेम्परेचर अचीव हो चुका है कंबशन चैम्बर में, जब उसको एक्स्ट्रा इनपुट और दिया जाता है इग्निशन का, हाई वोल्टेज ऑफ स्पार्क का, तो एक धमाके के तौर पे वो ब्लास्ट होता है और पिस्टन दो गुनी रफ्तार से नीचे जाता है पावर स्ट्रोक पंच लेके। सो इफ स्पार्क इग्निशन टाइमिंग जो है, मतलब स्पार्क को लेट स्पार्क प्रोड्यूस करना, दैट इज कॉल्ड द रिटार्ड, और यदि एडवांस में स्पार्क को इंट्रोड्यूस करना, दैट इज कॉल्ड द एडवांस। सो इंजन मॉडिफिकेशंस रिक्वायर्ड इन इंजन फॉर सुपरचार्जिंग, सो व्हाट काइंड ऑफ मॉडिफिकेशन रिक्वायर्ड फॉर अडॉप्टिंग द सुपरचार्जिंग मेथडोलॉजी और टर्बोचार्जिंग इन द आईसी इंजन आर एस बिलो। फर्स्ट, द वॉल ओवरलैप पीरियड शुड बी इंक्रीज टू अलाउ कंप्लीट स्कैवेंजिंग ऑफ द एग्जॉस्ट गैस फ्रॉम द क्लियरेंस स्पेस। द कंप्रेशन रेशियो शुड बी रिड्यूस एंड इंक्रीज द क्लियरेंस वॉल्यूम। थर्ड, इन द एसआई इंजन द स्पार्क टाइमिंग शुड बी रिटार्डेड टू रिड्यूस द मैक्सिमम प्रेशर ऑफ द साइकल। फोर्थ, इन द एसआई इंजन द इंजेक्शन सिस्टम शुड बी मॉडिफाइड टू सप्लाई इंक्रीज अमाउंट fuel. This will require a large nozzle area than that in the naturally aspirated engine. So, dear students, जब पेट्रोल इंजन की बात आती है तो हमें पता है कि रूम टेम्परेचर पे ऑपरेट होना शुरू हो जाता है, तो उस केस में हम जहाँ चार सिलेंडर पेट्रोल इंजन ले रहे हैं, हम तीन सिलेंडर पेट्रोल इंजन ले सकते हैं, so that the temperature and weight of the block can be reduced. और जो वॉल ओवरलैप पीरियड है उसको हम थोड़ा सा बढ़ा दें। जब वॉल ओवरलैप पीरियड कब अपीयर होता है, जब पिस्टन पावर स्ट्रोक के बाद एग्जॉस्ट स्ट्रोक में ऊपर की तरफ जाता है एग्जॉस्ट रेसिड्यूल्स को बाहर की तरफ पुश करते हुए, उसी समय इनलेट वॉल खुलता है। तो यदि ये गैप को हम ज्यादा बढ़ा दें तो कुछ हमारा एग्जॉस्ट रेसिड्यूल्स के साथ और जब फ्रेश एयर फ्यूल मिक्सचर मिलेगा तो टेम्परेचर सडनली ड्रॉप होगा, तो नॉकिंग का टेंडेंसी भी कम हो जाएगा और एक्सेस टेम्परेचर भी नहीं बढ़ेगा उसके अंदर। और दूसरा, हमने पिछले स्लाइड में देखा था कि टाइमिंग को कैसे एडजस्ट करें जिसकी वजह से भी हम नॉकिंग को अवॉइड कर सकें। दूसरी चीज, जो कंप्रेशन रेशियो की बात थी, कंप्रेशन रेशियो मैंने पहले भी बताया था आपको कि इंजन का साइज बताता है, तो कंप्रेशन रेशियो को हम जैसे कम करेंगे तो इंजन हमारा छोटा होगा, इंजन छोटा हुआ तो स्वैप्ट वॉल्यूम कम हुआ, क्लियरेंस वॉल्यूम कम हुआ और अकॉर्डिंग टू दैट हमारा सिलेंडर डायमीटर भी कम हुआ। अब सीआई इंजन की जहां तक बात आती है तो यहाँ पे टर्बोचार्जर सुपरचार्जर मोस्टली सुटेबल है, जस्ट बिकॉज ऑफ दैट कि जो सीआई इंजन का जो फ्यूल है जिसको हम डीजल फ्यूल कहते हैं वो वॉल्यूम में एक्सपांड होता है, टेम्परेचर उसके लिए सूट करता है, वो उतनी जल्दी एवोपरेट नहीं होता है। सो इन टर्बोचार्जर इंजन द एग्जॉस्ट वॉल्व शुड ओपन अ लिटिल अर्लियर to supply more energy to the turbocharger and the exhaust manifold should be insulated to reduce the heat loss. Thank you.